नमस्कार, मेरा नाम वीरेंद्र और मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज एक और गीत नरेंद्र सिंह नेगी जी का यहाँ पर बड़ा जोर शोर के पब्लिक के साथ यहाँ पे बड़े अच्छे गाना चल रहा है और ये उसी विनोद नगर के पार्ट 2 में है। देखिए आप इस वीडियो को। तो गाइस यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा लापरवाही कर वीडियो देख भी रहे हैं तो प्लीज़ मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आप लोगों को ऐसे ही और भी डालता रहूँगा। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो आप प्लीज़ पूरी देखना। और इन गानों के लिए और इन गायकों के लिए हम लोग तरसते हैं, क्योंकि हम फ्लेंस में हैं। तो प्लीज़ मेरी एक बार मैं आपसे फिर दोहरा रहा हूँ कि अपने रीति रिवाज अपने बोलचाल को ना भूलना। मन खाया गावा की तांदुड़ी मोर खेलन भारी गाली हंसली, तांदुड़ी मोर खेलन भारी गाली हंसली, चुप के स्वाद कह गाली चल कथी भी देखियो ना जनी जनी सा जानी मेरा गावा की होली सवाल कल कल देखा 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 गावा की होली सवाल कल कल देखा
अभी प्रसंग मिलन कभी थो कद गो माँ गीत गानो माँ मस्त लोगों का एक गीत जो आपकी फरमाइश में तक की है। जख जप्तों का आसन वखी ढोल दमों का मंडाण मेरू गौथ हुए पहाड़ पहाड़ी मेरी पछाण आपकी फरमाइश का। ठीक है भाई। तो गाइस यहाँ पे गढ़वाली दाल वगैरह ये ले रहे हैं यहाँ पे, ये है हमारी दाल वगैरह। अरे भाई यार, ठीक है। अरे आंटी ये देखो कैसे दे रहा भाई, ये 250 ये 250 की है। कर दे भाई, सही से बता दो। आगे नहीं बढ़ो, आ जाना रही।